हाय गाइस, हम लोग यहाँ पे सिक्किम पे आए हुए हैं एंड हियर वी आर। ये मेरी आरती दीदी शी इज माय और यहाँ हम घूमने आए हैं। ये हमें बहुत मजा आ रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे एक्सोटिक ब्रीड्स हैं, फ्लावर्स की डिफरेंट ब्रीड्स हैं एंड लुक एट दिस गार्डन, इट्स ब्यूटीफुली डेकोरेटेड। एंड हम अभी यहाँ पे और टिकट लेने जा रहे हैं। अभी हमने एंट्री ही की है एंड जस्ट लुक एट दिस प्लेस, इट्स ब्यूटीफुल। जस्ट लुक एट दिस फ्लावर. See, what's the quality of Sikkim is that here we have lots of varieties, different varieties, exotic varieties. This is what they're concerned about. Organic farming is their main forte, I can say. That they study organic farming, they do organic farming, and look at here. See, ये पूरा वेजिटेशन आपको दिख रहा है, ये कितना प्यारा यहाँ पे सब ग्रीनरी है। और वैसे जो मेन सीज़न होता है फ्लावर ब्लूमिंग का वो होता है April and March and April, but here we are in July. That's not an appropriate time, but still it's beautiful and we are enjoying a lot. Thank you. Bye.